ट्रपलाइन जो राज्य में वर्षा तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत ह्रास पाइबा सहित किसी जिले में बिजुली घड़घड़ी सह पवन बेग घंटा प्रति 50 ରୁ 60 किलोमीटर पर्यंत रहा नहीं आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर जारी होती ऑरेंज अलर्ट आसंता 24 घंटा मयूरभंज और बालेश्वर जिले में गोटे कि दुईटी स्थान में अपराह कि संध्या समय घड़घड़ी सह वज्रपात और घंटा प्रति 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहबार संभावना रही तेणु आंचलिक पाणीपाग केन्द्र जारी करिछि ऑरेंज अलर्ट सेपरी बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयागढ़ गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट केन्दुझर सुंदरगढ़ अनुगुल और ढेंकानाल जिले में गोटे कि दुईटी स्थान में अपराह कि संध्या समय घड़घड़ी सह वज्रपात और घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहबार संभावना रही सब जिला को येलो अलर्ट जारी कर बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयागढ़ गंजाम और गजपति जिले में गोटे कि दुईटी स्थान में गरम और गुलगुली रहिबार संभावना रही। ट्रपलाइन जो राज्य में वर्षा तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत ह्रास पाइबा सहित किसी जिले में बिजुली घड़घड़ी सह पवन बेग घंटा प्रति 50 ରୁ 60 किलोमीटर पर्यंत रहा नहीं आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर जारी होती ऑरेंज अलर्ट आसंता 24 घंटा मयूरभंज और बालेश्वर जिले में गोटे कि दुईटी स्थान में अपराह कि संध्या समय घड़घड़ी सह वज्रपात और घंटा प्रति 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहबार संभावना रही तेणु आंचलिक पाणीपाग केन्द्र जारी करिछि ऑरेंज अलर्ट सेपरी बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयागढ़ गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट केन्दुझर सुंदरगढ़ अनुगुल और ढेंकानाल जिले में गोटे कि दुईटी स्थान में अपराह कि संध्या समय घड़घड़ी सह वज्रपात और घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहबार संभावना रही सब जिला को येलो अलर्ट जारी कर बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयागढ़ गंजाम और गजपति जिले में गोटे कि दुईटी स्थान में गरम और गुलगुली रहिबार संभावना रही। ट्रपलाइन जो राज्य में वर्षा तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत ह्रास पाइबा सहित किसी जिले में बिजुली घड़घड़ी सह पवन बेग घंटा प्रति 50 ରୁ 60 किलोमीटर पर्यंत रहा नहीं आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर जारी होती ऑरेंज अलर्ट आसंता 24 घंटा मयूरभंज और बालेश्वर जिले में गोटे कि दुईटी स्थान में अपराह कि संध्या समय घड़घड़ी सह वज्रपात और घंटा प्रति 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहबार संभावना रही तेणु आंचलिक पाणीपाग केन्द्र जारी करिछि ऑरेंज अलर्ट सेपरी बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयागढ़ गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट केन्दुझर सुंदरगढ़ अनुगुल और ढेंकानाल जिले में गोटे कि दुईटी स्थान में अपराह कि संध्या समय घड़घड़ी सह वज्रपात और घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहबार संभावना रही सब जिला को येलो अलर्ट जारी कर बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयागढ़ गंजाम और गजपति जिले में गोटे कि दुईटी स्थान में गरम और गुलगुली रहिबार संभावना रही।